हेलो एवरीवन, वेलकम टू स्टेप्स टू ग्रो। आज हम बात करेंगे CHSL में टीयर 3 जो होता है स्किल टेस्ट और जिसको हम टाइपिंग टेस्ट भी बोलते हैं, उसके बारे में हम बात करेंगे। इसमें बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूजन रहती है और उसमें जब आप देखते हो टीयर 1 और टीयर 2 वो तो आपको समझ आ जाता है, लेकिन टीयर 3 के बारे में थोड़ी सी कन्फ्यूजन रहती है कि कितने वर्ड्स टाइप करने होंगे, 1 घंटे का एग्ज़ाम होगा, किस तरह से पेपर होगा और आपको कैसे आपको देना पड़ेगा। ये सब कन्फ्यूजन आपके दिमाग में रहती है। ठीक है, मैं आपको एकदम से परफेक्टली क्लियर कर दूंगा कि आपको टाइपिंग कैसे करनी है, कितनी करनी है। और हम जब अब बात करते हैं स्किल टेस्ट की तो हम टाइपिंग टेस्ट की ही बात करते हैं। ठीक है, तो जो नोटिफिकेशन है आप उसको रीड कर सकते हो, लेकिन मैं आपको शॉर्ट में बता दूंगा। यहाँ पे जो नोटिफिकेशन में लिखा हुआ है उसी का ये शॉर्ट में मैं आपको बता दूंगा कि किस तरह से आप टाइपिंग टेस्ट आप कर सकते हो। टाइपिंग टेस्ट के बारे में आपको मैं बता दूंगा। ठीक है, अभी मैं CHSL के बारे में कुछ बता देता हूँ। CHSL एक एग्ज़ाम है, 10+2 लेवल का एग्ज़ाम है। ओके, और इसमें वेरियस गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स में वैकेंसीज जो होती हैं वो फिल की जाती हैं। ओके, इसमें 3 टाइप के एग्ज़ाम्स होते हैं, टीयर 1, टीयर 2 और टीयर 3। टीयर 1 होता है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस, 200 मार्क्स का पेपर होता है, वो 25 ईच क्वेश्चंस होते हैं उसमें। और टीयर 2 होता है डिस्क्रिप्टिव पेपर, जिसमें पेन पेपर मोड पे आपका ऐसे और लेटर आपकी लिखी जाती है। 100 नंबर का वो पेपर होता है और 50 नंबर के ऐसे होता है, 50 नंबर की लेटर होती है और 33% उसमें मार्क्स चाहिए होते हैं डिस्क्रिप्टिव पेपर में, पेपर नंबर 2। ओके, और पेपर 2 और पेपर 1 को प्लस किया जाता है, 300 में से आपके जो हैं मार्क्स कैलकुलेट होते हैं और मेरिट बनती है। और जब आप पहुंचते हो टीयर 3 में तो आपका टाइपिंग टेस्ट होता है। ये जस्ट एक क्वालिफाइंग टेस्ट होता है, इसमें जस्ट आपको क्वालिफाई करना होता है, इसमें कोई नंबर नहीं होते। ठीक है, आपको टीयर 1 और टीयर 2 से ही नंबर आपको मिलेंगे और मेरिट आपकी बनेगी CHSL एग्ज़ाम में। अब हम बात करते हैं टाइपिंग टेस्ट की। तो वहाँ पे आप जब नोटिफिकेशन पढ़ते होगे टाइपिंग टेस्ट में तो आपके सामने आता होगा की डिप्रेशंस पर आवर। और की डिप्रेशन होता क्या है ये आपको पता होना चाहिए। ठीक है, की डिप्रेशन क्या होता है कि जो टाइपिंग की लैंग्वेज में, टाइपिंग की जो लैंग्वेज होती है उसमें हम की डिप्रेशंस बोलते हैं। जैसे स्ट्रोक्स बोलते हैं, स्ट्रोक्स। ओके, स्ट्रोक्स होते हैं जैसे अल्फ़ाबेट्स को दबा रहे हैं, उसी को हम स्ट्रोक्स बोलते हैं। हम जैसे मान लो कोई पैराग्राफ टाइप कर रहे हैं तो हम कितनी बार उन वर्ड्स को दबाएंगे, राइट, हिट करेंगे ना वर्ड्स को कीबोर्ड पे, बार बार हिट करेंगे तभी वो तो पैराग्राफ लिखा जाएगा वहाँ पे। तो की डिप्रेशंस का मतलब यही होता है कि बार बार कितनी बार आपने वो की प्रेस करना, राइट, कितनी बार आप की प्रेस करोगे कि आप एक पैराग्राफ टाइप कर दो। और यहाँ पे ये बताया होता है कि की डिप्रेशन पर आर, इसका मतलब इन्होंने ये दिया हुआ है कि 15,000 आपको की डिप्रेशंस, मतलब आपको 15,000 बार की नहीं दबानी। उन्होंने ये पर आर के हिसाब से दिया हुआ है। आपका 1 घंटे का पेपर नहीं होगा, ओनली एंड ओनली 15 मिनट्स का पेपर होगा। एग्ज़ाम में जो पैराग्राफ आपको दिया होगा वो 1 घंटे के हिसाब से होगा, लेकिन आपको 15 मिनट ही उस चीज़ को टाइप करना है। 15 मिनट ही आपको पैराग्राफ टाइप करना, और वो उसी टाइम पे 15 मिनट के बाद ही आपको जज कर लेंगे कि आपकी स्पीड कैसी है, आपने कितने रॉन्ग वर्ड्स लिखे हुए हैं और आपने कितनी बैक स्पेस दबाई हुई है। ठीक है, वो 15 मिनट की ही टाइपिंग होती है। मैं आपको ये बता देता हूँ कि अगर ये 1 घंटे के हिसाब से 15,000 दिए हुए हैं तो क्या है कि आपको 15 मिनट ही आपको टाइपिंग करनी है ओनली। और 15 मिनट में आपको अगर DEO इन ग्रेड ए लगना है आपको, तो आपको 15 मिनट में जो टाइपिंग आपको करनी है पर मिनट के हिसाब से, वर्ड पर मिनट, 50 वर्ड पर मिनट के हिसाब से आपको टाइपिंग करनी है। ओके, 15 मिनट तक आपकी टाइपिंग चलेगी और 50 वर्ड्स पर मिनट के हिसाब से आपको टाइपिंग करनी है। और इसमें जो की डिप्रेशंस 15 मिनट में 15 मिनट के हिसाब से, ये पर आवर के हिसाब से था 15,000, और ये 15 मिनट के हिसाब से 3750 की डिप्रेशंस ही बनते हैं। मतलब आपको 3750 की डिप्रेशंस, मतलब 3750 कीज दबानी पड़ेंगी आपको, और आपकी ये 15 मिनट की टाइपिंग कंप्लीट हो जाएगी। बस इतनी सी बात थी इसमें। क्या है कि इसमें 15 मिनट आपको टाइपिंग करनी है, 50 वर्ड्स पर मिनट आपको टाइपिंग करनी है, और की डिप्रेशंस कितने होने चाहिए, 3750। 3750 बार आप कीज प्रेस करोगे
सो ये ख़त्म हो जाती है। बस ये वाली लाइन आप याद रखो, ओनली एंड ओनली आपको अगर DEO इन ग्रेड A लगना है तो आप टाइपिंग करो 50 वर्ड्स पर मिनट। आप टाइपिंग सीखो, 15 मिनट टाइपिंग किया करो 50 वर्ड्स पर मिनट, और की डिप्रेशन चेक किया करो, आपके 3750 होने चाहिए, उससे ज़्यादा हो तो बेहतर है। और उसके बाद हम बात करते हैं DEO लगने के लिए। DEO इन ग्रेड A ऊपर की पोस्ट है और DEO उससे नीचे की पोस्ट है। DEO लगने के लिए जो नोटिफिकेशन पे दिया हुआ है की डिप्रेशंस पर आवर के हिसाब से 8000 kph। ओके, मैंने पहले भी आपको बोला कि 8000 के ऊपर आप मत जाना, आप क्या करो 15 मिनट की ही, उन्होंने तो ऐसे दिया हुआ कि 1 घंटे के हिसाब से आपका पेपर हो सकता है। इस मतलब आप ये समझ लो कि उन्होंने ये दिया हुआ की डिप्रेशंस पर आवर के हिसाब से दिया हुआ है। आपको बस ये फोकस करना है कि 15 मिनट आपको टाइप करना है DEO में, और 27 वर्ड्स पर मिनट के हिसाब से आपको टाइप करना 15 मिनट में। और आपके जो की डिप्रेशंस होने चाहिए, आपने की कितनी बार प्रेस करनी है, 2000 बार। बस आपको ये चीज़ याद रखनी है, ठीक है। ये कैलकुलेट हुआ है 2000 कैसे आया, ये कैलकुलेट होके आया है, ठीक है। ये अगर 8000 पर आवर के हिसाब से है तो 15 मिनट में 2000 की डिप्रेशंस आ गए, राइट। ये आप कैलकुलेट कर सकते हो, ओके। सो उसके बाद हम बात करते हैं LDC GSA पोस्टल असिस्टेंट सॉर्टिंग असिस्टेंट की। तो LDC में 2 टाइप की टाइपिंग होती हैं, एक होती है इंग्लिश की। ओके, इंग्लिश की बात की जाए तो इंग्लिश में 10,500 kph के हिसाब से नोटिफिकेशन पे आपको दिया होगा। 10,000 kph आप चेक कर लेना, बट मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ कि इसमें इंग्लिश में क्या किया जाता है कि 10 मिनट की टाइपिंग होती है आपकी, और 35 वर्ड्स पर मिनट के हिसाब से 1750 की डिप्रेशंस आपको प्रेस करने पड़ते हैं। 1750 की प्रेस करने पड़ते हैं आपको, ठीक है, राइट। और हिंदी वालों के लिए टाइपिंग है 9000 kph की डिप्रेशंस पर आवर के हिसाब से नोटिफिकेशन भी दिया होगा। आपको क्या करना है, 10 मिनट की टाइपिंग होगी, 30 वर्ड्स पर मिनट आपको हिंदी वालों को टाइप करने पड़ेंगे 1500 की डिप्रेशंस के हिसाब से, ठीक है। 1500 की डिप्रेशंस के हिसाब से आपको टाइप करने पड़ेंगे, राइट। 1500 की प्रेस होनी चाहिए आपकी, ओके। ये मैंने आपको की डिप्रेशंस के बारे में बता दिया। बस आपको इतना सा ध्यान रखना है कि आपको बस 15 मिनट के हिसाब से टाइप करना है, ये उन्होंने पर आवर के हिसाब से दिया होता है, ठीक है, दिया हुआ है, ओके। सो आगे हम बात करते हैं वर्ड्स हमने यूज़ किए। KPH का मतलब होता है की डिप्रेशंस पर आवर, WPM का मतलब होता है वर्ड पर मिनट, ओके। सो उसके बाद एक नोट है, यहाँ पे आप चेक कर लो, नोट है यहाँ पे, आप ध्यान रखना कि जो शिफ्ट होता है और बैक स्पेस होता है वो कैलकुलेट नहीं होता की डिप्रेशंस में। मतलब आप जब प्रेस करोगे बार बार कीज़ को पैसेज लिखने में, तो आप जब शिफ्ट का यूज़ करते हो, राइट, तो शिफ्ट का जब आप यूज़ करते हो पैसेज लिखने में, तो आपका जो शिफ्ट होगा वो कैलकुलेट नहीं होगा, ठीक है। वो कैलकुलेट यहाँ पे कैलकुलेट नहीं होगा। जैसे मान लो 1500 की डिप्रेशंस है ना, तो इसमें शिफ्ट यूज़ नहीं होगा, इसमें शिफ्ट जो है वो कैलकुलेट नहीं होगा। और दूसरा क्या है, बैक स्पेस कैलकुलेट नहीं होगा। बैक स्पेस क्या करता है, बैक स्पेस तो आपका जो की आपने प्रेस की है बैक स्पेस से आपकी मिट जाती है, वो डिलीट हो जाता है कोई वर्ड, ओके। इसमें आपको ऐड नहीं करते आप, इसमें बैक स्पेस पे, मतलब इसमें आप पैसेज में कोई वर्ड ऐड नहीं कर रहे हो, बैक स्पेस में आप डिलीट कर रहे हो कोई ना कोई वर्ड, ठीक है। सो उसमें क्या है कि आपको बैक स्पेस और शिफ्ट आपका कैलकुलेट की डिप्रेशंस में नहीं होगा, बाकी सारे कीज आपके कैलकुलेट हो जाएंगे, ओके। सो आज की वीडियो में इतना ही। थैंक यू सो मच। होप सो आपको ये पता चल गया होगा कि टाइपिंग टेस्ट में कैसे आपको करना है, कितने मिनट की टाइपिंग होती है और कितने वर्ड्स किए जाते हैं और की डिप्रेशंस कितने आपको चाहिए, ओके। थैंक यू सो मच। गॉड ब्लेस यू ऑल।